हेलो एंड व्हाट्सअप एवरीबॉडी। अगर आप चाहते हो इनफिक्स स्मार्ट 4 प्लस में साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। मेरा नाम है काश और आप लोग देख रहे हो टेक यूट्यूब चैनल। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो मेरा जो लास्ट वीडियो था उसमें मैंने आपको कहा था कि सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन में जाना है। इसके जाने के बाद जो ये नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, साउंड एंड इंचैंटमेंट का ऑप्शन में क्लिक करना है। उसके बाद ये बेस लाउडनेस है ना, इसे ऑफ करना है। ये ऑन में रहता है, इसको ऑफ करना था, ऐसा कुछ बताया था। लेकिन ये वाला ट्रिक ना किसी में वर्क नहीं कर रहा था, इसलिए मेरे पास ना दूसरा ट्रिक है। तो दूसरा ट्रिक क्या है, तो सबसे पहले आपको डीटी साउंड ओपन करना है। डीटी साउंड ओपन करने के बाद जो ये डीटी साउंड है ना, इसे ऑन करना है। ये ऑफ में कभी कभी किसी फ़ोन में रहता है, इसे ऑन करना है। उसके बाद गेमिंग मोड में सेट करना है। जो फिर ये नीचे इक्वलाइजर है ना, इसे क्लिक करना है। फिर जैसा मेरा सेटिंग है वैसे कर देना है। तो फिर आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। खत्म।